जब ये सफाई कर रहा था तो भाला बंदूक की गोली सीधे इसके चेहरे पर लगी। ये इसके आंख के ठीक ऊपर घुस गया, इसकी खोपड़ी को छेदता हुआ और सीधे इसके सिर के पीछे से चला गया। और जब बचाव कर्मी इसे अस्पताल ले गए तब भी वह जाग रहा था। फिर जो आगे घटना हुआ वह देखने से पहले जो लोग अपने प्यारे पापा को हीरो मानते हैं, सिर्फ वही लोग इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट पर लव यू पापा जरूर से लिखेंगे। फिर डॉक्टरों ने सावधानी से भाला हटा दिया, लेकिन भाला किसी तरह इसके मस्तिष्क के हर महत्वपूर्ण हिस्से को छू चुका था। चोट के कारण इसके एक आंख की रोशनी चली गई, लेकिन ये मौत को छुके टॉक से